ये जो पापड़ आप देख रहे हो, चीनी लोग इसके बहुत दीवाने हैं, क्योंकि इन्हें बनाने का तरीका ही इतना जबरदस्त है कि सुन के आपके मुंह में पानी आ जाएगा। दरअसल जब किसी फ्रेश वाटर वाली नदी में लगी हुई काई को निकालकर उसे कई बार धोया जाता है तो उसके अंदर से मिट्टी और इम्प्योरिटीज वगैरह साफ हो जाती है, और फिर इस साफ काई को जब धूप में गोल शेप बनाकर सुखाया जाता है तो इसमें एक अलग ही कुरकुरापन आ जाता है। 2-3 दिनों तक ये हरी काई धूप में सूखती रहती है, और जब एक बार ये अच्छे से सूख जाती है तो फिर इसे तेल में तलकर इसके पापड़ बना लिए जाते हैं, जो कि टेस्टी और पोषण से भरपूर होते हैं। तो बताओ किसे खिलाओगे ये पापड़?